दोस्तों ये लड़का यहाँ पर बैठकर फिशिंग कर रहा होता है कि तभी इसका स्टिक हिलने लगता है और लड़का रस्सी को ऊपर खींचता है और अंदर से तो भाई कोरोना वायरस निकल जाता है। तभी लड़का उस वायरस की धुलाई साबुन पानी से अच्छी तरीके से कर देता है और फिर ये तीनों लोग इस वायरस को मार रहे होते हैं और तभी सामने से कोरोना से भारी ट्रेन आती है और इस वायरस को अपने साथ लेकर जाती है, लेकिन पीछे से एक वायरस गाड़ी में से कूद जाता है और फिर वह वायरस इस लड़के को अपने वश में करने आया था। लेकिन वह लड़का उसे बरसात क्या करता है कि देखने से पहले जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो और प्रिया लड़का उसे डंडे से उसे वायरस की हड्डी पसली तोड़कर उसका बॉल बनाकर उसका छक्का मार